Welcome students, this is Professor Sagar Vaghela here. Today we are going to revise topic from CA Foundation Accounts, that is Final Accounts. Now we are very much well versed with this term final accounts because we did this topic in our 11th standard, also in our 12th standard. In 11th standard we did final accounts of sole traders and in our 12th standard we did partnership final accounts. But as far as our CA Foundation level is concerned, we are going to learn about final accounts of sole traders. Final accounts of sole traders. So when I say sole traders, there is no question about any kind of partner's capital account or anything, but there is an updation or a few more adjustments in CA Foundation level final accounts, and there are two types of units for which we are going to do the final accounts. I will just give you the bifurcation of both of them. The one which we know, that is trading concern, and the first one which we are going to emphasize is called as manufacturing. Sir, now what is the difference between manufacturing concern and trading concern, or you can also call it as non-manufacturing? Non-manufacturing concern. Both of these are same sole trader units, but when we talk about this trading concern, trading concern means an organization which buys goods from one place and just sells it off to them. So usually what they do is they purchase finished goods directly and they sell it off at a margin, keeping a margin and few of their expenses. But when we talk about this manufacturing concern, what does it mean? Manufacturing concern means it produces its own goods, or you can say it purchases some kind of raw materials or some unfinished goods which we call as work in progress and does some value addition to it and then sells it off as finished goods. Talking about the trading concern, we know there were two ledger accounts and one statement which we used to call as balance sheet with us. The first one was trading account. This is basic stuff. Second, profit and loss account. Profit and loss account. And the third item, that was the balance sheet. We used to prepare these three things in our 11th standard. But manufacturing concerns have another account with them in order to calculate the cost of producing that particular item. This is the new account which we are going to learn. These three accounts are going to be there in a manufacturing unit as well, same. But there is one more addition. Called as manufacturing account. Now you might as well ask me, sir, we get gross profit or gross loss in trading account. We get net profit or net loss in profit and loss account. But what do we get in manufacturing account? Do we get manufacturing profit or manufacturing loss? See kids, there is never ever a profit from our manufacturing unit because we do not sell items from that particular department. What do? We manufacture. So the only thing which we are going to derive from our manufacturing account is our cost of production. This is only prepared
to calculate the cost of production. Cost of production. Now, what is the peculiarity of this account? Whenever we speak about manufacturing units or manufacturing concerns having manufacturing account, all the expenditure which we used to put, all the expenses which we used to put in trading account will now be a part of the manufacturing account. That is, all the direct expenses related to production will come in our manufacturing account. Sir, can you show us the format of manufacturing account? Yes, we will discuss about the format of manufacturing account. Okay, first, before I start with the format of manufacturing account, I would like to ask, do we understand that there are multiple types of stock, as in raw material or work in progress or even finished goods with which we are supposed to operate? So when I talk about cost of production, it involves all these types of stocks. First of all, how do we present these stocks in our books? That is, which stock is the first one to be utilized? So if I ask you that which stock will you utilize first in case if a buyer is on the doorstep to purchase any item from you, so you will say, sir, finished goods, because that finished goods is the item which is ready for selling. So that is not a part of manufacturing, but it is part of trading. But when we are manufacturing goods, we have two types of stocks with us. First is raw material. Second is a semi-finished item, which is called as work in progress. Which would you choose to complete first in order to finish the production? Which will you start first? Will you start with the raw material, which has not been even touched, or will you start with work in progress, which is somewhat finished? Maybe 10% or 20% work is already done on that. Yes, kids, you are right. Applying common sense, we would understand that first we will always use work in progress, and then we will start with the total consumption of raw material. What is the total value of raw material which we are using? Then you will come to know, because firstly, you are not going to use these raw materials. You are going to use what? You are going to use only work in progress. So the opening stock of work in progress will be our first item in our manufacturing account. Now I will start with the format of manufacturing account. As the final accounts are prepared to know the status of the business or to close the financial statements of the business at a particular date, this manufacturing account is prepared to know the total cost of production of XYZ products in a particular year for an organization. So now what we are going to do is we are going to prepare manufacturing account manually. So I will try to be as detailed as possible in this particular ledger. So when we start with manufacturing account, as I told you, same like trading account, we are going to start with opening stock of two. Opening stock of work in progress. Work in progress. So if the work in progress opening stock comes on the debit side, you tell me where the closing stock will come. Yes, it is just like our normal closing stock. It will come on the credit side. We will write by closing stock of work in progress. Simple. And now after using our work in progress, we are going to approach our raw materials. But for raw materials, there is a separate section called as total raw materials consumed. Sir, what is this raw material consumed? Main aapko ek question puchta hoon. Try to answer it on your own. I know I won't be able to listen to your comments or answers. Just write down in the comment section. Now, when I say what is the total raw materials consumed, what I am asking is kitna use kiya humne? What is the amount of raw materials used? How do you calculate? So if I say I had 10 boxes of X in the morning, 10 boxes of X in the morning, and I did some business, and then at night I came to know that I have
sold 4 boxes. So I had 10, I sold 4. So what is the amount of boxes which is there with me? 6. Simple. So you just deducted it from the actual stock which we have. In the same manner, you are going to calculate the raw materials consumed. What is the total consumption? You have 100 kgs of stock with you in the morning, and then in the evening, you come to know that you have only 80 kgs. So 20 is the stock which is consumed. What did you do is opening stock or closing stock को compare कर लिया आपने. Same manner में we are going to calculate the raw materials consumed over here. To raw materials consumed. A very basic formula. Opening stock of raw material. Add ऑल द परचेजेस, जितना खरीदारी किया रॉ मटेरियल का. एड परचेजेस, एड परचेजेस, एड एनी एक्सपेंस रिलेटेड टू परचेज, दैट इज एड परचेज एक्सपेंसेस. ये सब एडिशन हो गया. इसके बाद में परचेज रिटर्न माइनस कर देंगे. नेट परचेज ढूंढने के लिए परचेज रिटर्न वी आर गोइंग टू डिडक्ट, और उसके बाद में वी आर गोइंग टू रिड्यूस एनी अदर आइटम लेस गुड्स लॉस्ट और स्टॉक लॉस्ट. लास्ट में माइनस करेंगे क्लोजिंग स्टॉक, और यू कैन इवन कॉल दिस फॉर्मूला एज ओपनिंग स्टॉक. Raw materials consumed will be opening stock plus purchases plus direct expenses minus the closing stock of raw material. I know this formula seems similar to the formula of COGS, but this is the formula of raw materials consumed. The total raw materials which we are using, this closing stock will also be reduced, and finally you will be having a net figure of purchases less closing stock. It is raw materials consumed. So raw materials consumed भी मिल गया, और ट्रेडिंग रिलेटेड जितने भी डायरेक्ट एक्सपेंसेस, जैसे डायरेक्ट मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस, वेजेस, या तो आपने कोई भी प्रकार का फैक्ट्री एक्सपेंस किया, या तो कोई भी प्रकार का आपने डायरेक्ट डेप्रिसिएशन दिया फैक्ट्री के एसेट के ऊपर, तो वो सारे एक्सपेंसेस यहाँ पे आ जाएंगे. यहाँ पे आई विल राइट डाउन टू ऑल फैक्ट्री एक्सपेंसेस एंड डेप्रिसिएशन. और फैक्ट्री में काम करते करते प्रोडक्ट्स में से बहुत सारा स्क्रैप निकलता है, जो स्क्रैप हम लोग बेच देंगे. दिस इज नॉट द नॉर्मल सेल विच यू पुट इन योर ट्रेडिंग अकाउंट, दिस इज सेल ऑफ स्क्रैप, जो हमारा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम कर देगा. इट विल गो ऑन द क्रेडिट साइड. आई विल राइट बाय सेल ऑफ स्क्रैप. सेल ऑफ स्क्रैप भी क्रेडिट साइड में आ जाएगा. आफ्टर डूइंग दिस वी विल टैली अवर मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट. सारा मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट, जितना भी पॉसिबल आइटम्स था, वी हैव पुट इनटू इट एंड आई हैव टोल्ड इट टू यू ऑलरेडी. ये टैली करने के बाद में ऑलवेज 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 यू विल गेट द बैलेंस ऑन द क्रेडिट साइड. दिस विल बी कॉल्ड एज बाय कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन एंड दिस विल बी ट्रांसफर टू ट्रेडिंग अकाउंट. कहाँ पे ट्रांसफर हो जाएगा? ट्रेडिंग अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा. दिस इज द एक्चुअल सीओपी विथ विच वी विल स्टार्ट अवर ट्रेडिंग अकाउंट. यहाँ पे प्रोड्यूस हो गया गुड्स, लेट्स ट्रांसफर इट टू ट्रेडिंग अकाउंट. ट्रेडिंग अकाउंट का अगर हम बात करें तो ट्रेडिंग अकाउंट में भी बहुत ही माइन्यूट इन्फॉर्मेशन आएगा, अगर आपने मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट बनाया है तो. नॉर्मली हम लोग क्या करते थे, ट्रेडिंग अकाउंट बना के पीएनएल में सारे एक्सपेंस डालते थे, लेकिन अभी वैसा नहीं है. अभी जितने भी एसेट्स या जितने भी एक्सपेंसेस फैक्ट्री रिलेटेड है, उनका सारा जो कुछ भी नॉर्मल एक्सपेंसेस हो रहा है, या तो रिपेयर्स बोलो या तो फिर डेप्रिसिएशन बोलो, ये सारे आइटम्स आपके मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट में आ जाएंगे. इफ एट ऑल देर इज मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट आस्क टू यू इन योर एग्जाम. अगर नहीं तो नॉर्मल, जैसे प्रॉब्लम करते हैं, जैसे नॉर्मल डेप्रिसिएशन हम लोग देते हैं, सारे एसेट्स का डेप्रिसिएशन पीएनएल में डालते हैं, सिमिलर मैनर में यू हैव टू गेट द डेप्रिसिएशन इन योर पीएनएल अकाउंट इफ नो मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट इज आस्क टू अस. इसके बाद में अगर ट्रेडिंग अकाउंट बनाने का बात करें, सो आई विल शो यू द ट्रेडिंग अकाउंट एज वेल.
trading account. It will always start with two, cost of production, मतलब manufacturing में से जो cost of production आया था, that cost of production we are transferring over here, यहाँ पे two, opening stock of finished goods, टू purchases, अगर कोई finished goods purchase किया तो ही आएगा, नहीं तो आएगा नहीं, अगर आप खुद से manufacture कर रहे हैं तो purchase of finished goods का chances बहुत कम है, credit side में buy सेल्स, नेट सेल्स बट ऑफ कोर्स, और बाय क्लोजिंग स्टॉक ऑफ फिनिश गुड्स, आफ्टर दिस यू विल गेट योर नॉर्मल जीपी और जीएल, वट एवर इट इज, यू विल अज्यूम गुड टू जीपी कैरीड डाउन, जीपी आ गया अपने को, दिस विल गेट ट्रांसफर टू योर नॉर्मल प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ट्रांसफर करना, जैसे नॉर्मल एंट्रीज मारते हैं वैसे ही आपको एंट्री मारना है. दिस वॉज एज रिगार्ड्स टू अवर मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट. आई वुड लाइक टू सॉल्व अ क्वेश्चन ऑन दिस पर्टिकुलर मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट विथ यू, सो वी विल ट्राई टू सर्च अ क्वेश्चन ऑन दिस. ज़्यादा क्वेश्चन अभी तक आया नहीं है और इंस्टीट्यूट ने इसके ऊपर ज़्यादा क्वेश्चन पूछे भी नहीं एज कम्पेयर टू नॉर्मल क्वेश्चन. इन द फर्स्ट अटेम्प्ट दे हैड आस्क्ड अ क्वेश्चन on final account for 20 marks if I remember properly, first or second attempt, I presume the latest attempt. So we will try to solve a question on this manufacturing account wala question, koshish karenge hum log. See, this is the question which we have. Ye question shayad module mein bhi hai, ye wala question. The question states, Mr. Vimal runs a factory which produces soaps. Following details were available in respect of his manufacturing activity for the year ended 31st of March 2016. 31st of March 2016 ka pura data diya manufacturing ka, opening work in progress. Now where will we mention this opening work in progress? What we will do is, I will try to mark things up for you. ओपनिंग वर्क इन प्रोग्रेस जो है ये हमारा जाएगा मैन्युफैक्चरिंग के डेबिट साइड में, तो एमडी करके छोटा सा मार्किंग फॉर योर रेफरेंस. यू शुड नॉट, और इट इज़ रिकमेंडेड नॉट टू यूज सच मार्किंग्स इन योर एग्जाम्स. ये मैन्युफैक्चरिंग के डेबिट में आया, तो क्लोजिंग विल गो टू मैन्युफैक्चरिंग क्रेडिट साइड. उसके बाद में ओपनिंग इन्वेंट्री ऑफ रॉ मटेरियल्स, वी नो दिस इज़ अ पार्ट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग डेबिट, लेकिन हम लोग इसको रॉ मटेरियल्स कंज्यूम्ड यूज करने ढूंढने के लिए भी यूज़ करेंगे. वी विल राइट ओवर हियर मैन्युफैक्चरिंग डेबिट, बट ऑफ कोर्स, बट दिस इज अ पार्ट ऑफ आर एम सी. सर व्हाट इज आर एम सी? रॉ मटेरियल्स कंज्यूम्ड. आई नो आई कैनॉट लिसन टू योर रिस्पॉन्सेज, बट आई एम ट्राइंग माई बेस्ट टू एक्सप्लेन थिंग्स एज मच एज पॉसिबल. एंड क्लोजिंग इन्वेंट्री ऑफ रॉ मटेरियल्स वन करके दिया है, ये वन इज द पार्ट ऑफ द अमाउंट, सो आई विल जस्ट ओके 1,90,000 हो गया यहाँ पे. कमिंग बैक टू अवर नॉर्मेलिटी, क्लोजिंग स्टॉक ऑफ रॉ मटेरियल्स, क्लोजिंग इन्वेंट्री मतलब क्लोजिंग स्टॉक ऑफ रॉ मटेरियल्स, दिस विल गो टू मैन्युफैक्चरिंग के डेबिट में, आरएमसी से माइनस हो जाएगा रॉ मटेरियल कंज्यूम ढूंढने के टाइम पे. परचेजेस हम डालेंगे, परचेज ऑफ व्हाट कुछ नहीं दिया, मतलब परचेज ऑफ रॉ मटेरियल्स, और परचेज ऑफ रॉ मटेरियल्स विल बी पुटिंग टू मैन्युफैक्चरिंग डेबिट आरएमडी, आरएमसी में रॉ मटेरियल्स कंज्यूम, पार्डन मी, रॉ मटेरियल्स डेबिटेड टू मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट, दैट वॉज द रीजन आई सेड आरएमडी. RMC, raw materials consumed में डाल देंगे. Higher charges of machinery, these are direct expenses factories related. तो कहाँ पे आने वाला ये expense? ये भी जाएगा manufacturing के debit में. Manufacturing debit, 60 per unit manufactured. Okay, amount नहीं दिया, so we need to calculate the amount. Okay, I will remember this. उसके बाद में higher charges factory direct amount उन्होंने दे दिया अपने को. This will again go to manufacturing debit. Direct wages भी दिया है. डायरेक्ट वेजेस कॉन्ट्रैक्टेड 80 पैसे पर यूनिट मैन्युफैक्चर्ड, 40 पैसे क्लोजिंग ऑफ WIP, दो दो वैल्यूज दिए, हम लोग दोनों वैल्यूज लेने की कोशिश करेंगे. दिस इज डन, ये भी मैन्युफैक्चरिंग के डेबिट में जाएगा. आफ्टर विच वी हैव रिपेयर्स एंड मेंटेनेंस, रिपेयर्स एंड मेंटेनेंस इज ऑल्सो अ पार्ट ऑफ योर मैन्युफैक्चरिंग और फैक्ट्री एक्सपेंस, सो आई विल राइट रिपेयर्स एंड मेंटेनेंस इनटू मैन्युफैक्चरिंग डेबिट. एंड यूनिट्स प्रोड्यूस का इन्फॉर्मेशन दिया हमें, 5 लाख यूनिट्स आर बीइंग प्रोड्यूस्ड, दिस इज जस्ट एन इन्फॉर्मेशन कि 5 लाख यूनिट्स.
They are asking us to prepare a manufacturing account for Mr. Vimal for the year end 31st of March 2016. So we will prepare a manufacturing account for Mr. Vimal. So let's get going on this manufacturing account. So I will start from here. You can be as neat as possible, and you can mention, you have to mention, you should mention actually in the books of Mr. Vimal, and only then start with the problem, which will create a good image in the minds of the paper checker. Writing all the information in the final accounts is extremely crucial. Writing the debits, credit even matters. Ye sara information humko likhna hai. Yahan pe I will mention manufacturing account. For the period ended, what is it? What is the period end? I have the question with me in hard copy as well, so I will be using this hard copy also. So the information says 31st of March 2016. opening work in progress. I will rush to our manufacturing account. Let me use some other colored ink. Let's use black bit. Okay, so it will be 2 opening stock of work in progress. Please write all full forms. Do not use short forms. Only these short forms are applicable. Jo aapke professors ne aapko bataya, baki koi bhi short forms aapko nahi likhna hai. This is what, how much? 16,000. And then we have closing work in progress. That also I will mention. Closing stock of WIP is 20,000. Then they have given us opening inventory. So, abhi hume chota sa ek, we have to make an inner column working for raw materials consumed. 2 raw materials consumed, and in the raw material consumed we have opening stock. We have opening stock. Opening stock kitna hai? 1,70,000. Purchases bhi hamare paas, usko add kar dena. Add purchases. Purchase how much? 1,08,20,000. Big figure. 8,20,000 is the purchases. Uske baad mein, we are supposed to write no other expenditure given to us. So direct closing stock le lenge. Less closing stock. But of course this is for raw materials. Closing stock is for 1,90,000 unit. 1,90,000 rupees. So I will just use my calculator, and Kelsey may, we will try to calculate what is the amount. Opening stock, purchase, closing stock ka information dala hai. 1,70,000 plus 8,20,000 minus 1,90,000 comes to 8 lakhs. So 8 lakh ka hamare paas RMC hai. Raw materials consumed 8 lakh. Okay, itne items ho gaya. Kitne items ho gaya hamare paas? If you see, opening ho gaya, closing, opening, closing, purchases. Now higher charges ka bari. Higher charges of machinery 60 paise per unit manufactured. Niche diye units produced 5 lakh. 5 lakh ka 60%. Let's calculate. 5 lakh units pe 60 paise ke 0.6 se multiply karenge. It will be what? 3 lakh rupees.
तो वी नो हायर चार्जेस ऑफ मशीन इज 3 लाख. टू, हायर चार्जेस ऑफ मशीन हाउ मच? 3 लाख. सो आफ्टर विच वी हैव हायर चार्जेस ऑफ फैक्ट्री 2 लाख 20. ओके, फैक्ट्री इज ऑल्सो ऑन रेंट, सो वी आर हायरिंग द फैक्ट्री टू. हायर चार्जेस ऑफ फैक्ट्री हाउ मच इट इज? इट इज 2 लाख 20. 2 लाख 20, एंड आफ्टर विच वी हैव डायरेक्ट वेजेस कॉन्ट्रैक्टेड. सो डायरेक्ट वेजेस का 80 पैसे पर यूनिट मैन्युफैक्चर्ड, मतलब 5 लाख का 80 मल्टीप्लाइड बाय 0.8, 4 लाख रुपया वो हो गया. और ओके, लेट मी फर्स्ट राइट डायरेक्ट वेजेस. डायरेक्ट वेजेस हैज गॉट टू एडिशंस. एक तो अपने को आ गया 4 लाख रुपये, प्लस और क्या है, 40 पैसे पर यूनिट ऑफ क्लोजिंग वर्क इन प्रोग्रेस के यूनिट्स. क्लोजिंग वर्क इन प्रोग्रेस इज दिस 12,000 यूनिट्स है अपने पास. 12,000 का 40%, 12,000 मल्टीप्लाइड बाय 0.4, 4,800 आ रहा है. 4,800, 4 लाख, 4,800 इज द आंसर. 4,04,800 इज द आंसर. आफ्टर विच वी हैव रिपेयर्स एंड मेंटेनेंस गिवन टू अस डायरेक्टली 1,80,000, सो नो प्रॉब्लम इन दैट. टू, हाउ मच इट इज? 1,80,000. सेल ऑफ स्क्रैप वगैरह कुछ भी नहीं दिया हमें. सो व्हाट वी आर गोइंग टू डू इज वी आर गोइंग टू फाइंड आउट द मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट. नाउ ये सारे डिटेल्स हमने डाल दिए. डिटेल्स डालने के बाद में अभी और तो कोई आइटम बचा नहीं है, सो विल ट्राई टू टैली दिस अप. सिक्सटीन थाउजेंड प्लस 11 लाख प्लस 2,20,000 प्लस 4,04,800. आई होप यू आर डूइंग द सम विथ मी. प्लस 1,80,000. इफ यू आर डूइंग इट दैट इज वेरी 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 गुड, क्योंकि दिस विल हेल्प यू इन गेनिंग योर कॉन्फिडेंस इन दिस पर्टिकुलर चैप्टर. प्रैक्टिस करते रहना चाहिए फाइनल अकाउंट्स, तो ही यू विल गेट अ नैक ऑफ इट. 19 लाख, 20,800 इज द टोटल माइनस क्लोजिंग स्टॉक ऑफ डब्ल्यू आई पी 20,000, 19,08,000. नाइनटीन लैख एट हंड्रेड इज द विच विल बी ट्रांसफर टू ट्रेडिंग अकाउंट. दे हैव नॉट गिवन अस एनी इन्फॉर्मेशन रिगार्डिंग द फिनिश गुड्स, और एल्स वी वुड हैव प्रिपेयर्ड द ट्रेडिंग अकाउंट एज वेल. दिस इज द मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट विच यू शुड बी प्रिपेयरिंग. मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट बनाने के बाद में, इफ आई वॉज सपोज टू गिव यू एनी एग्जाम्पल, तो यहाँ पे अगर मैं आपको एग्जाम्पल दूँ तो यहाँ पे एक और आइटम आ जाएगा जो अगर सम में दिया है और मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट पूछा है तो टू डेप्रिसिएशन ऑन फैक्ट्री एसेट्स. जितने भी प्रकार के फैक्ट्री एसेट्स है, प्रोडक्शन रिलेटेड एसेट्स है, वो उनका सारे फैक्टर्स का डिप्रिसिएशन मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट में आ जाएगा अगर मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट पूछा है तो. अगर मैन्युफैक्चरिंग नहीं पूछा है तो यू विल डू द सम नॉर्मली. जो भी एसेट है सबका डिप्रिसिएशन पीएनएल अकाउंट में ही जाएगा. आई होप दिस क्वेश्चन वॉज अंडरस्टैंडेबल टू यू. नाउ टॉकिंग अबाउट द अदर टाइप विच इज़ द ट्रेडिंग कंसर्न और नॉन मैन्युफैक्चरिंग टाइप ऑफ यूनिट. इसमें तो तीन ही फैक्टर्स है, ट्रेडिंग पी एन एल और बैलेंस शीट. ट्रेडिंग पी एन एल और बैलेंस शीट आर एक्सट्रीमली एक्सट्रीमली नोन टू अस, मतलब बहुत ज़्यादा ही वेल नोन टू अस.
ऐसा बोल सकते हैं कि वी यूज़ टू सॉल्व दीज क्वेश्चंस, ज़्यादा से ज़्यादा सॉल्व करने की कोशिश करते थे. वी यूज़ टू बी इन टू फाइनल अकाउंट्स वेरी मच. तो वी विल बी सॉल्विंग सम क्वेश्चंस ऑन दिस, लेकिन आई वांटेड टू टेल यू सर्टेन टिप्स ऑन फाइनल अकाउंट्स. सी हाउ टू सॉल्व फाइनल अकाउंट्स क्वेश्चन. फाइनल अकाउंट्स के क्वेश्चन में वी नो दैट द क्वेश्चन कंप्राइजेज ऑफ ट्रायल बैलेंस एंड सम एडजस्टमेंट्स गिवन टू अस. लेट अस टेक एन एग्जांपल ऑफ इट. आई विल टेक अ फुल फ्लेज्ड क्वेश्चन. कुछ थोड़ा सा ट्राइंग फॉर अ क्वेश्चन विच हैज मोर नंबर ऑफ एडजस्टमेंट्स इन इट. सी दिस इज द एडजस्टमेंट विच इज वेरी मच पेक्यूलियर. सो वी विल ट्राई टू सॉल्व दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन आफ्टर सॉल्व इट प्रैक्टिकली आफ्टर आई गिव यू सर्टन टिप्स ऑन दिस. सी इन दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन वी हैव मेनी आइटम्स इन ट्रायल बैलेंस, देन वी हैव सम एडजस्टमेंट्स गिवन टू अस. आपका फाइनल अकाउंट नॉर्मल फाइनल अकाउंट्स के जैसा ही बच्चा लोग. इसमें देखिए, अगर आप कोई भी आपको ऐसा नहीं दिखे कि मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड कुछ भी आइटम पूछा है, और नीचे आपको पूछा भी है प्रिपेयर ट्रेडिंग प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट फॉर द ईयर एंडेड 31 मार्च एंड प्रिपेयर बैलेंस शीट, ऑल्सो शो द रेक्टिफिकेशन एंट्रीज. सो ये चैप्टर में रेक्टिफिकेशन के क्वेश्चन भी पूछ लिए. फाइनल अकाउंट के साथ में बहुत चीज़ें कंबाइन कर सकते हैं. कंसाइनमेंट कंबाइन हो जाती है, रेक्टिफिकेशन कंबाइन हो जाता है, रिकनसिलिएशन कंबाइन, स्टॉक टेकिंग कंबाइन हो जाता है. बहुत बार इन्वेंट्री चैप्टर को कंबाइन कर देते हैं इसके साथ में. सो यू शुड हैव गुड नॉलेज ऑफ दोज चैप्टर ऑल्सो बिफोर स्टार्टिंग विथ फाइनल अकाउंट्स. यहाँ पे अगर बात करें, सबसे पहले आपको यू शुड ऑलवेज स्टार्ट विथ मार्किंग द एंट्रीज. मार्किंग कैसे करना है, अभी आपको यू नीड टू हैव अ वेरी वेरी लाइट पेंसिल विथ यू. मतलब दिस इज एक्चुअली नॉट अलाउड इन द एग्जाम्स इन सम सेंटर्स, बट आई वुड रिकमेंड डू नॉट मार्क थिंग्स एज लार्ज एज बिग एज दे आर विजिबल टू नॉर्मलाइज. मार्क करके अगर हो सके तो निकाल दीजिए, या तो ट्राई टू रिमेंबर दीज थिंग्स एंड डू नॉट मार्क एनीथिंग ऑन योर क्वेश्चन शीट, बिकॉज प्रॉब्लम हो सकता है आपको. तो अगर मार्किंग करना स्टार्ट करें, तो व्हाट वी विल डू इज वी विल स्टार्ट विथ मार्किंग दीज ट्रायल बैलेंस आइटम्स. और ट्रायल बैलेंस आइटम में से वी विल बाइफरकेट दोज आइटम जिसमें कोई ना कोई एडजस्टमेंट्स है और जिसमें एडजस्टमेंट्स नहीं है. सो बिफोर स्टार्टिंग विद द क्वेश्चन वी विल क्लासीफाई देम, एडजस्टमेंट वाला आइटम और नॉन एडजस्टमेंट वाला आइटम. एडजस्टमेंट वाला आइटम आपको हमेशा यू हैव टू हैव सर्टन टाइप ऑफ पॉइंटर्स मेड स्पेशली फॉर दोज आइटम्स विच आर हैविंग एडजस्टमेंट, सो दैट यू रिमेंबर वेन यू राइट देम दैट दीज आइटम्स हैव एडजस्टमेंट. से फॉर एग्जाम्पल अगर मैं परचेज का बात करूँ, परचेज में अगर कोई अनरिकॉर्डेड परचेज है तो आई विल पुट अ स्टार इन परचेज अकाउंट. अगर उसमें कोई परचेज रिटर्न है, आई विल पुट टू स्टार्स इन इट, क्योंकि दो दो एडजस्टमेंट है. सो दिस वे आई नो के टेंटिकली मुझे उसमें कितने टेंटेटिवली मुझे उसमें कितना लाइन छोड़ना है. मतलब अगर दो एडजस्टमेंट्स है और मेरा जजमेंट बोलता है कि दो लाइन छोड़ना चाहिए, देन यू शुड लीव 3 to 4 लाइन्स फॉर इट. ऑलवेज हैव एन हैबिट ऑफ प्रिपेयरिंग फाइनल अकाउंट्स इन अ वेरी वेरी लिबरल मैनर. एकदम एक्सटेंसिवली बनाना है आपका. भले ट्रेडिंग अकाउंट एक पेज में आ गया, पीएनएल अकाउंट एक पेज में आ गया, बैलेंस शीट एक पेज में, दैट इज कम्प्लीटली फाइन. हमें पेजेस मिलते हैं. सो प्रिपेयरिंग फाइनल अकाउंट्स द फॉर्मेट शुड बी वेरी प्रॉपर. मार्किंग का अगर बात करें, तो लेट अस स्टार्ट मार्किंग दीज आइटम्स. यहाँ पे इफ यू आर सपोज टू मार्क प्लांट एंड मशीनरी, इट इज़ वॉट एसेट. तो एक छोटा सा ए साइन डाल देना आपको, जिससे आपको पता चले कि इट इज़ एन एसेट. फर्नीचर फिटिंग्स एसेट, बट ऑफकोर्स बैंक ओवर ड्राफ्ट लाइबिलिटी. सो इससे हमें पता चलता है कि ये ट्रायल बैलेंस तो है ही नहीं, क्योंकि ये सिर्फ लिस्ट ऑफ बैलेंसेस दे दिया है. क्योंकि फर्नीचर फिटिंग्स सब कुछ बैंक ओडी सब एक साथ में ही आ रहा है. कैपिटल अकाउंट लाइबिलिटी ड्राइंग्स माइनस फ्रॉम कैपिटल. जैसे ही माइनस फ्रॉम कैपिटल आपने लिखा, यू शुड अंडरस्टैंड कि कैपिटल में एडजस्टमेंट है. आई विल पुट अ स्टार इन कैपिटल मेकिंग मी अंडरस्टैंड दैट देयर इज सम काइंड ऑफ एडजस्टमेंट इन कैपिटल अकाउंट. स्टार डाल दे, फिर परचेजेस. मैन्युफैक्चरिंग तो है नहीं, तो नॉर्मल ट्रेडिंग अकाउंट डेबिट साइड, ओपनिंग स्टॉक ट्रेडिंग अकाउंट डेबिट साइड टीडी, वेजेस अगेन टीडी, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स एंड प्रोविजन फॉर डिस्काउंट ऑन डेटर्स. दो दो प्रोविजन आ गया इसमें. नाउ व्हाट आर दीज, दीज आर ओल्ड प्रोविजन. ओल्ड प्रोविजन जो न्यू प्रोविजन में से क्या हो जाएंगे, डिडक्ट हो जाएंगे. मतलब प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट जो है, इसके आगे मैं छोटा सा लिख दूंगा फॉर अवर अंडरस्टैंडिंग, माइनस एनआरडीडी, और ये आ जाएगा माइनस
न्यू प्रोविजन फ्रॉम डिस्काउंट, न्यू प्रोविजन फॉर डिस्काउंट में से माइनस कर देंगे। उसके बाद में डेटर्स आर आवर एसेट्स, क्रेडिटर्स आर आवर लाइबिलिटीज, बैड डेट्स, बैड डेट्स पीडी में चला जाएगा, बैड डेट रिकवर्ड, अगर इसको पीडी बोला है बैड डेट को, तो बैड डेट रिकवर्ड विल बी पी सी। एनी इनकम अदर देन सेल्स, मतलब ऐसा बोल सकते हैं कि जो बिजनेस से या नॉन ऑपरेशनल इनकम्स लाइक कमीशन या इंटरेस्ट रिसीव, रेंट रिसीव, बैड डेट्स रिकवर्ड, ऑल दीज इनकम्स विल गो टू प्रॉफिट लॉस अकाउंट क्रेडिट साइड। सैलरीज का बात करें तो पीडी, बिकॉज सैलरीज आर पेड टू एम्प्लॉयज, एम्प्लॉयज यूजली वर्क इन ऑफिस। अगर यहाँ पे वेजेस दिया होता जैसे यहाँ पे अपने को दिया है, वेजेस आर पेड टू वर्कर्स, वर्कर्स वर्क इन फैक्ट्री, अच्छा वर्कर्स वर्क इन फैक्ट्री। उसके बाद में सो टीडी, सैलरीज पेबल, भरना बाकी है, मतलब सर पे बोझ है, सर पे बोझ मतलब लाइबिलिटी, लाइबिलिटी होगा प्रीपेड रेंट एसेट, एक ही एलिमेंट आएगा इसका क्योंकि ये आपका एडजस्टमेंट वाला आइटम नहीं है। रेंट कहाँ पे डालेंगे इसको, पीडी में डाल देंगे। कैरेज इनवर्ड टीडी, कैरेज सर व्हाट डू यू मीन बाय कैरेज इनवर्ड, कैरेज और कैरेज इनवर्ड ये दो एलिमेंट्स, बोथ ऑफ दीज एलिमेंट्स आर कंसिडर्ड टू बी प्रोडक्शन रिलेटेड, क्योंकि कैरेज इनवर्ड बोल रहे हैं लेके आने खर्चा, कैरेज को भी कैरेज इनवर्ड ही कंसिडर करते हैं, दैट इज द रीजन दोनों भी हम लोग डालेंगे टीडी में। लेकिन कैरेज आउटवर्ड, आउटवर्ड मीन्स लेके जाने का, क्या लेके जाएंगे फैक्ट्री से बाहर, यस फिनिश गुड्स, मतलब वो सेलिंग के खर्चे में आ जाएगा, इसके लिए हम लोग कैरेज आउटवर्ड को डालेंगे पीडी में। कैरेज और कैरेज इनवर्ड दोनों टीडी, कैरेज आउटवर्ड किधर पीडी। सेल्स विल बी टीसी, एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंस अगेन पीडी, प्रिंटिंग स्टेशनरी का बात करें तो प्रिंटिंग स्टेशनरी भी पीडी, कैश इन एंड एसेट, कैश एंड बैंक एसेट, ऑफिस एक्सपेंस पीडी, इंटरेस्ट पेड ऑन लोन, सी इंटरेस्ट पेड दे दिया है तो पी डी में डाल देंगे, इट विल बी कंसिडर एज नॉर्मल एक्सपेंस। फिर यू हैव टू स्टार्ट मार्किंग थिंग्स, फिर यू हैव टू स्टार्ट मार्किंग थिंग्स नाउ, एक एक करके आपको एडजस्टमेंट मार्क्स कर मार्कअप करना है। एक ही एडजस्टमेंट है अभी तक, ये कैपिटल वाला आगे दे दिया। परचेज इंक्लूड सेल्स रिटर्न, वेरी गुड, परचेज इंक्लूड सेल्स रिटर्न एंड सेल्स इंक्लूड परचेज रिटर्न ऑफ 1725, मतलब दोनों में अदला बदली हो गया और वो भी माइनस नहीं किया है, क्या कर दिया है ऐड बैक कर दिया, ऐड अप कर दिया, परचेज में सेल्स रिटर्न ऐड कर दिया है, जबकि परचेज में से परचेज रिटर्न माइनस होना चाहिए था, और सेल्स में से परचेज, सेल्स में परचेज रिटर्न ऐड कर दिया जबकि सेल्स में सेल्स रिटर्न माइनस होना चाहिए था। तो सबसे पहले बात, वी विल ट्राई टू एनालाइज दिस, परचेज में सेल्स रिटर्न है तो पहले उसको निकालो, सो वी हैव टू रिड्यूस दिस 2575 का सेल्स रिटर्न फ्रॉम परचेज, तो माइनस पी, परचेज में से तो माइनस करना ही है, इसका सेकेंड इफेक्ट क्या आ जाएगा, परचेज में से माइनस करना है और सेल्स में से भी माइनस करना है, ये हो गया। इसके बाद में सेल्स इंक्लूड्स परचेज रिटर्न ऑफ 1725, तो ये जो परचेज रिटर्न है 1725 का, इसका क्या करना है, इसको सेल्स में इंक्लूड कर दिया तो सेल्स में से निकालो माइनस सेल्स, दूसरा इसको परचेज में से माइनस करना चाहिए तो माइनस फ्रॉम परचेज, तो परचेज सेल करके दो दो एडजस्टमेंट हो गया। आई विल रश टू परचेज एंड सेल्स, दोनों में भी आई विल पुट टू स्मॉल स्टार्स सो दैट आई अंडरस्टैंड कि दोनों में भी दो दो एडजस्टमेंट्स हैं। टू टू एडजस्टमेंट्स इन बोथ द आइटम्स, दो दो स्टार डाल दिए, मतलब आई नो दैट इफ इन केस आई एम सपोज टू लीव आउट ऑन टू टू थ्री लाइन्स, आई विल लीव थ्री टू फोर लाइन्स फॉर दीज थिंग्स, बी वेरी लिबरल इन लीविंग लाइन्स, दैट इज ओके, आपका फॉर्मेट अच्छा दिखना चाहिए, इट शुड लुक प्रेजेंटेबल, ज़्यादा ज़्यादा लाइन नहीं छोड़ना, एक्सटेंसिव एक एक लाइन सिर्फ एक्स्ट्रा छोड़ देना आपको। इसके बाद में गुड्स विदड्रॉन बाई एक्स वाई जेड फॉर ओन कंजम्पशन इंक्लूडेड इन परचेज, देखिए परचेज से रिलेटेड थर्ड एडजस्टमेंट आ जाए क्योंकि दो परचेज का एडजस्टमेंट ऑलरेडी हो गया, तो गुड्स विदड्रॉन बाय एक्स वाई जेड इन फॉर ओन कंजम्पशन 3500 इंक्लूड इन परचेज, परचेज में गलती से इंक्लूड कर दिया, लेस कर देंगे परचेज में, फर्स्ट इफेक्ट आएगा माइनस परचेज, सेकेंड इफेक्ट ये ड्राइंग्स है तो ड्राइंग मतलब कैपिटल में से माइनस कर देंगे, माइनस फ्रॉम कैपिटल। मेनी टीचर्स विल गिव यू एन एडवाइस कि ड्राइंग्स में ऐड कीजिए वन एंड द सेम, ड्राइंग्स में ऐड कर दीजिए और फिर फाइनल कैपिटल से माइनस कीजिए, या तो अभी माइनस कैपिटल लिख के कैपिटल में स्टार मार्क कर दीजिए, आई विल पुट अनदर स्टार इन कैपिटल एंड आई विल पुट अनदर स्टार इन परचेजेस, तो परचेज में टोटल तीन एडजस्टमेंट, तीन एडजस्टमेंट मतलब फोर टू फाइव लाइन्स तो छोड़ ही देना है आपको परचेजेस लिखने के बाद। वेजेस पेड फॉर द मंथ ऑफ अप्रैल फॉर इंस्टॉलेशन ऑफ प्लांट एंड मशीनरी अमाउंटिंग टू रुपीज 450 वेर इंक्लूडेड इन वेजेस अकाउंट, देखिए बच्चों लोग वेजेस पेड फॉर द मंथ ऑफ इन द मंथ ऑफ अप्रैल, अप्रैल महीने का इंस्टॉलेशन है मतलब तो पूरा साल यूज़ किया है सेट, तो यहाँ पे तो हाफ हाफ ईयर या प्रोपोर्शनेट डेप्रिसिएशन देने कोई सवाल ही नहीं आएगा अगर आगे डेप्रिसिएशन दिया है तो,
यहाँ पे वेजेस पेड इन द मंथ ऑफ अप्रैल फॉर इंस्टॉलेशन ऑफ प्लांट एंड मशीनरी अमाउंटिंग टू ₹450। 450 वेजेस में गलती से इंक्लूड कर दिया है, तो वेजेस में से क्या करना चाहिए, बाय मिस्टेकली इंक्लूड कर दिया तो वेजेस में से निकाल दीजिए। इसको होना कहाँ पे चाहिए था, इसके एसेट के साथ में, मतलब प्लांट मशीनरी में क्या करना पड़ेगा ऐड, तो प्लस ए लिख दूंगा, प्लस ए मतलब प्लस एसेट, प्लांट मशीनरी में स्टार, वेयर इज प्लांट मशीनरी, ओके हियर इट इज, प्लांट मशीनरी में स्टार, और गलती से वेजेस में इंक्लूड कर लिया तो वेजेस में भी एक स्टार डाल दिया। फ्री सैंपल्स डिस्ट्रीब्यूटेड फॉर पब्लिसिटी कॉस्टिंग 825। फ्री सैंपल्स डिस्ट्रीब्यूट किया हमने, मतलब हमारे पास से गुड्स तो जा रहा है, गुड्स अगर आउटफ्लो हो रहा है तो वी आर गोइंग टू रिकॉर्ड इट इन आवर ट्रेडिंग अकाउंट क्रेडिट साइड, मतलब इसका फर्स्ट इफेक्ट आ जाएगा ट्रेडिंग अकाउंट क्रेडिट, गुड्स का इनफ्लो डेबिट साइड, गुड्स का आउटफ्लो ट्रेडिंग अकाउंट क्रेडिट साइड, टीसी टीसी में तो डाल दिया। दूसरा इफेक्ट ये आएगा कि आपका फ्री सैंपल डिस्ट्रीब्यूशन मार्केटिंग स्ट्रेटेजी, मतलब ये एडवर्टाइजमेंट में आएगा, क्या हमें एडवर्टाइजमेंट क्वेश्चन में दिया है, एडवर्टाइजमेंट, यस एडवर्टाइजमेंट अपने को दिया है, सो आई विल पुट अप अ स्टार इन एडवर्टाइजमेंट ऑल्सो, एडवर्टाइजमेंट में भी स्टार, और यहाँ पे हम लोग लिख देंगे एडवर्टाइजमेंट में एड, प्लस ADVT एडवर्टाइजमेंट में ऐड करना है। अब दिया है क्रिएट अ प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट एट 5% एंड प्रोविजन फॉर डिस्काउंट ऑन डेटर्स एट 2.5%। इसका मतलब क्या है, न्यू प्रोविजन निकालना है, ये तो लॉस ही है, तो ये जो डाउटफुल डेट्स निकाल रहे 5%, कहाँ से निकालेंगे, डेटर्स में से, क्लियर दिया यहाँ पे, तो 5% डेटर्स में से निकालेंगे तो ये क्या हो जाएगा, बैड डेट में ऐड हो जाएगा, और दूसरा इफेक्ट आ जाएगा डेटर्स में से लेस हो जाएगा, डेटर्स में से लेस, द सेम इफेक्ट फॉर दिस प्रोविजन फॉर डिस्काउंट, नया प्रोविजन है ये, क्या कर देंगे हम लोग इसको भी, हम लोग प्रॉफिट एंड लॉस में खर्चे के रूप में बता देंगे एक्सपेंस, और डेटर्स में से क्या कर देंगे लेस कर देंगे, आफ्टर विच आई विल पुट अ स्टार ऑन डेटर्स, एक आरडीडी का, दूसरा डिस्काउंट का, दो स्टार्स आ गए यहाँ पे भी। उसके बाद में बैड डेट में भी वी नो दैट देर इज गोइंग टू बी एडजस्टमेंट, तो बैड डेट में भी डाल दिया मैंने, डिस्काउंट है नहीं ये प्रोविजन दिया है, वी विल राइट डिस्काउंट, उसके बाद में उसमें से ये वाला प्रोविजन निकाल देंगे। आफ्टर दिस वी हैव अनदर एडजस्टमेंट ऑफ डेप्रिसिएशन, डेप्री टू बी प्रोवाइडेड ऑन प्लांट मशीनरी एंड फर्नीचर, दोनों पे भी डेप्री देना है, डेप्री मतलब हमारे लिए लॉस, लॉस का अगर बात करें तो ये प्रॉफिट एंड लॉस में ही जाएगा, क्यों सर, क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग यूनिट तो है नहीं कि हम प्लांट मशीनरी को डाल देंगे मैन्युफैक्चरिंग में, वी विल पुट दिस टू प्रॉफिट एंड लॉस डेबिट साइड, खर्चा बताएंगे और एसेट का वैल्यू हमारा कम हो जाएगा, एसेट में से माइनस, दोनों का भी सेम इम्पैक्ट, ये 15% का भी और ये 10%, फर्नीचर फिटिंग्स भी, तो मशीनरी और फर्नीचर फिटिंग्स, मशीनरी एंड फर्नीचर फिटिंग्स दोनों पे भी, सो हियर आई हैव अनदर एडजस्टमेंट फॉर प्लांट मशीनरी एंड फर्नीचर एंड फिटिंग्स, दोनों पे भी एडजस्टमेंट आ गया, तो प्लांट मशीनरी पे इफ यू सी ये वाला अपना ऊपर का एक एडजस्टमेंट, उसके बाद में डेप्रिसिएशन, मतलब दो एडजस्टमेंट करेक्ट, फिर दे दिया है सेवेंथ आइटम, बट इसमें एक चीज पेक्यूलियर था, क्वेश्चन में अपने को अभी तक क्लोजिंग स्टॉक नहीं दिया, एवरी सम हैज सम काइंड ऑफ इंफॉर्मेशन अबाउट क्लोजिंग स्टॉक, इवन दिस सम हैज, लेकिन ये दिस इज एन एक्सटेंसिव और यू कैन से वेरी इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट इन फाइनल अकाउंट विच वी आर गोइंग टू सॉल्व प्रॉपरली। देखिए बच्चों लोग, यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन दिया है, वी आर गोइंग टू रीड इट ट्वाइस, ऑलवेज हैव द हैबिट ऑफ रीडिंग इन्फॉर्मेशन ट्वाइस जस्ट टू बी श्योर इन अ वेरी स्पीडी मैनर। बैंक ओवरड्राफ्ट इज सिक्योर्ड अगेंस्ट हाइपोथिकेशन ऑफ स्टॉक, हाइपोथिकेशन ऑफ स्टॉक मतलब स्टॉक मॉर्गेज रख के आपने बैंक ओडी ऑब्टेन किया है। बैंक ओवरड्राफ्ट आउटस्टैंडिंग एज ऑन 31/3/2014, ओके, तो बैंक ओवरड्राफ्ट है हमारे पास, यस वी हैव बैंक ओवरड्राफ्ट, आई विल जस्ट, बैंक ओवरड्राफ्ट है 80,000 का, तो ये बैंक ओडी मिला है, हैज बीन कंसिडर्ड एज 80% ऑफ रियल वैल्यू ऑफ स्टॉक, 80% ऑफ रियल वैल्यू ऑफ स्टॉक, तो हमारे स्टॉक का रियल वैल्यू होना चाहिए। देखिए आप लोग, दिस इज जस्ट अ कंटिन्यूएशन ऑफ द एडजस्टमेंट, प्लीज लिसन टू द होल एडजस्टमेंट प्रॉपरली, 80,000 इज 80% ऑफ स्टॉक, तो 100% स्टॉक कितना हो जाएगा हमें नहीं पता, तो विल क्रॉस मल्टीप्लाई
80,000 multiplied by 100 divided by 80, this comes to 1 lakh rupees. मतलब 1 लाख हमारे स्टॉक का वैल्यू है. आगे क्या इंफॉर्मेशन दिया है, रियल 80% ऑफ रियल वैल्यू ऑफ स्टॉक डिडक्टिंग 20% मार्जिन. बराबर है, पूरा का पूरा हाइपोथिकेशन कभी नहीं मिलेगा हमें. 20% मार्जिन मतलब हमने जितना भी स्टॉक रखा है उनके पास उसका भी 80% ही देंगे वो लोग, बाकी तो मार्जिन ऑफ सेफ्टी रख लेंगे अपने लिए कि अगर आपने पैसा नहीं दिया तो आपका ज़्यादा अमाउंट का स्टॉक चला जाएगा, टेक ओवर कर लेंगे. एंड आफ्टर एडजस्टिंग द मार्जिनल वैल्यू, ओके व्हाट एडजस्टमेंट दे हैव गिवन, आफ्टर एडजस्टिंग मार्जिनल वैल्यू 80% ऑफ द सेम हैज बीन अलाउड टू ड्रॉ एज एन ओवरड्राफ्ट. मतलब जो टोटल स्टॉक है उसमें से भी सिर्फ 80% स्टॉक ही हमने ओडी के लिए दिया है. सो हमारे स्टॉक का वैल्यू 1 लाख नहीं है, हमारे स्टॉक का वैल्यू 1 लाख से ऊपर है. बिकॉज दिस 1 लाख इज द वैल्यू विच इज अलाउड टू बी केप्ट एज बैंक ओडी हाइपोथिकेशन. ये भी 80% है एक्चुअल वैल्यू ऑफ स्टॉक का. तो एक्चुअल वैल्यू ऑफ स्टॉक अब कितना, वापस से सेम प्रोसीजर, वापस से सेम प्रोसीजर. वंस अगेन आई विल कम, 80,000 वॉज द वैल्यू ऑफ ओडी जो कि 80% है हमारे स्टॉक का जो हमने हाइपोथिकेट किया है. तो हाइपोथिकेट कितना किया था, 1 लाख. लेकिन ये 1 लाख भी पूरा स्टॉक नहीं, ये भी हमारे टोटल स्टॉक का 80% है. तो हमारा टोटल स्टॉक कितना, वापस से क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, 1 लाख मल्टीप्लाइड बाय 100 डिवाइडेड बाय 80, दिस गिव्स अस 1,25,000. 1,25,000, दिस इज द वैल्यू ऑफ अवर क्लोजिंग स्टॉक. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट, आई होप यू अंडरस्टूड दिस. अगर नहीं समझ में बच्चा लोग एक बार और रिवाइंड करके प्लीज डू कॉन्सेंट्रेट ऑन दिस. ये टाइप का एडजस्टमेंट आने का चांसेस बहुत ही अच्छा है. तो हमें अपने क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू मिल गया, क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू इज 1,25,000. आई विल जस्ट वन लैख 5,000 वर्किंग नोट में कैलकुलेट किया है. वन इफेक्ट विल गो टू ट्रेडिंग अकाउंट क्रेडिट साइड, अनदर इफेक्ट विल गो टू अवर बैलेंस शीट एसेट साइड. प्रिपेयर ट्रेडिंग पीएनएल अकाउंट फॉर द ईयर एंडेड 31st of March. अभी सिर्फ पोस्टिंग बच जाता बच्चे लोग. एंड एज फार एज पोस्टिंग गोज आई विल जस्ट प्रिपेयर द होल फॉर्मेट एंड देन आई विल कम बैक अगेन टू यू इन सम टाइम. सो वी आर सपोज टू सॉल्व दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन. And if you see, they have told us to show the rectification entries also. So I will first help you out with the rectification entries. Sir, how do we pass rectification entries in final accounts? That is what we are going to learn. So if you have a look at these questions, from fifth adjustment, these are adjusting items which are to be done normally at the year end only. These are normal items which are done at the end of the year. But if you see first, second, third and fourth item, these are not normal and there were certain mistakes in this which needs to be rectified, and they are also asking us for the rectification entry. So we will first pass the rectification entries of this. This question is taken from the seventh question. The question is on the screen. You can just take a snapshot of this question if you like. And we will start with the first rectification entry. Rectification entries. Right, we are going to prepare journal proper for this rectification entries, and we'll start passing the entries. The first, as you can see, the first adjustment which has been, their purchases include sales return and sales return include purchase return. So we are going to remove things, that is sales ko zyada credit kar diya hai, matlab include kar diya hai purchase return. So we are going to debit sales. So the first rectification part would be sales to be debited. Kitna debit karenge sales ko, kya include kar diya usme, सेल्स इंक्लूड परचेज 1725. तो 1725 को डेबिट, 1725 को डेबिट कर दिया. और परचेज रिटर्न को परचेज में से लेस करना चाहिए था. मतलब परचेज रिटर्न को तो क्रेडिट करना चाहिए था, क्रेडिट किया नहीं है. सर हाउ डू यू नो कि क्रेडिट करने, अरे परचेज को क्या करते हैं, डेबिट. तो परचेज रिटर्न क्या करेंगे,
क्रेडिट, बट ऑफ कोर्स परचेज रिटर्न को क्रेडिट करना चाहिए. वी शुड रिमेंबर दैट परचेज परचेज इंक्लूड सेल्स रिटर्न ऑफ 2575. मतलब परचेज में सेल्स रिटर्न गलती से इंक्लूड है, परचेज को ज़्यादा डेबिट कर दिया है, तो डेबिट का इफेक्ट कम करने के लिए क्रेडिट, ये भी क्रेडिट वाला पार्ट वी शुड रिमेंबर. जबकि सेल्स रिटर्न को डेबिट करना चाहिए था, डेबिट अभी तक किया नहीं है, सो वी आर गोइंग टू डेबिट सेल्स रिटर्न ऑल्सो. उसको डेबिट नहीं किया था तो अभी डेबिट कर देंगे. कितने का टू, व्हाट इज अमाउंट, 2575 इज द अमाउंट टू. परचेज को कम करना चाहिए सो वी आर गोइंग टू क्रेडिट इट. कितने से कम करेंगे परचेजेस को, 2575 से, 2575 एंड टू व्हाट, परचेज रिटर्न, क्योंकि क्रेडिट करना है इसको. कितना, 1725. दिस इज योर फर्स्ट रेक्टिफिकेशन एंट्री बीइंग द एरर ऑफ इंक्लूडिंग परचेज रिटर्न इन सेल्स एंड सेल्स रिटर्न इन परचेजेस रेक्टिफाइड. उसके बाद में सेकंड एडजस्टमेंट दिया है, गुड्स विदड्रॉन बाय एक्स वाई जेड फॉर ओन कंजम्पशन 3500 इंक्लूडेड इन परचेज. तो परचेज में से निकालना पड़ेगा वापस, परचेज को हम लोग नॉर्मली डेबिट करते हैं, यहाँ से परचेज में से फैक्टर निकालना है, परचेज नीड्स टू बी रिड्यूस, तो क्रेडिट कर देंगे. और डेबिट किसको करेंगे हम लोग, ड्रॉइंग्स अकाउंट को डेबिट कर देंगे. सेकंड रेक्टिफिकेशन एंट्री, ड्रॉइंग्स अकाउंट डेबिट टू परचेजेस और गुड्स विड्रॉन फॉर पर्सनल यूज. परचेजेस में आ गया था, इसके लिए परचेज लिख दिया हमने. आई प्रिज्यूम द अमाउंट इज 3500 ओन, यस 3500, ओके. सो द एंट्री इज ड्रॉइंग्स टू परचेजेस बीइंग एरर ऑफ रिकॉर्डिंग द गुड्स विड्रॉन फॉर पर्सनल इन द परचेजेस नाउ रेक्टिफाइड विल बी द नरेशन. थर्ड पॉइंट, वेजेस पेड फॉर द मंथ ऑफ अप्रैल फॉर इंस्टॉलेशन ऑफ प्लांट मशीनरी अमाउंटिंग टू 450 इंक्लूडिंग वेजेस अकाउंट. तो प्लांट मशीनरी का अमाउंट वेजेस में डाल दिया था, प्लांट मशीनरी में आना चाहिए था, प्लांट मशीनरी में एडअप होना चाहिए था, मतलब प्लांट मशीनरी को डेबिट करना चाहिए था, हमने डेबिट नहीं किया तो अभी डेबिट करेंगे. वेजेस को ज़्यादा डेबिट कर दिया तो डेबिट का इम्पैक्ट कम करने के लिए क्रेडिट कर देंगे. आई होप द रेक्टिफिकेशन पार्ट इज ऑल्सो क्लियर टू यू गाइज. यहाँ पे थर्ड एंट्री हमारा क्या आ जाएगा, प्लांट प्लांट मशीनरी प्लांट ही है, यस इट इज प्लांट मशीनरी अकाउंट डेबिट. कितना है, 450 टू वेजेस. यू आर एडजस्टिंग वेजेस अगेंस्ट प्लांट मशीनरी क्योंकि रॉन्ग इंक्लूजन था. बीइंग एरर ऑफ इंक्लूडिंग प्लांट मशीनरी इंस्टॉलेशन इन वेजेस नाउ रेक्टिफाइड विल बी द नरेशन. फोर्थ, फोर्थ ट्रांजैक्शन इज फ्री सैंपल डिस्ट्रीब्यूटेड फॉर पब्लिसिटी कॉस्टिंग 825. मतलब ये रिकॉर्ड नहीं हुआ है, ये कोई रेक्टिफिकेशन आइटम नहीं है, मतलब दिस इज जस्ट एन एरर ऑफ ओमिशन विच वी केम टू नो नाउ कि ऐसा ऐसा हुआ है, सो नाउ वी विल रिकॉर्ड इट. एडवर्टाइजमेंट पर्पज के लिए रिकॉर्ड होएगा, सो इट विल बी एडवर्टाइजमेंट अकाउंट डेबिट 825 टू. सी देर आर टू आइटम्स विच वी कैन क्रेडिट, वन इज गुड्स डिस्ट्रीब्यूटेड एज फ्री सैंपल्स, या तो फिर डायरेक्टली आप क्रेडिट कर दीजिए परचेस अकाउंट को. सर परचेस को क्यों, जो गुड्स आपने खरीद के बेचने के लिए रखा था यू हैव यूज्ड इट फॉर एडवर्टाइजमेंट, सो परचेस किए हुए गुड्स में कमी हो गया तो परचेस को क्रेडिट करना पड़ेगा. वी आर गोइंग टू क्रेडिट गुड्स डिस्ट्रीब्यूटेड एज फ्री सैंपल्स, गुड्स डिस्ट्रीब्यूटेड एज फ्री सैंपल्स 825, और एल्स यू कैन क्रेडिट टू परचेस अकाउंट with the same amount, but of course. So these were the rectification entries which were there in this particular question. Now we shall see how we solve this particular question in totality. Pura question solve karne ka koshish karenge. I will be as fast as possible, or let's see what arrangements I can do. I will be just back after drawing the lines of this particular question. So now I have just prepared the format for trading and profit and loss account for the year ended 31st of March, and I have also prepared the balance sheet. So we will start posting each and everything in our final accounts respective places. So starting the sum with the first item which are having no adjustments in it.
तो जितने भी आइटम्स जिसमें एडजस्टमेंट नहीं है, वी शुड स्टार्ट विद दोज आइटम्स. वी हैव ऑलरेडी डन मार्किंग्स. यू कैन हैव योर ओन मेथड ऑन दिस. बहुत सारे प्रोफेसर अलग अलग मेथड सिखाते हैं. यू कैन हैव दोज मेथड टोटली डिपेंडिंग ऑन ऑन योर प्रेफरेंस. ये वाला मेथड थोड़ा सा आपके लिए फास्ट हो जाएगा. सो ट्राई टू अडॉप्ट द मेथड मेथड विच इज़ बेस्ट सुटेबल टू यू. आई विल स्टार्ट फर्स्ट विद बैंकोडी. बैंकोडी में कुछ भी नहीं है, नो स्टार. सो आई विल मूव ऑन टू माई बैलेंस शीट लाइबिलिटी साइड, लिविंग सम स्पेस फॉर कैपिटल पी एन एल. आई विल डायरेक्टली राइट आफ्टर सम स्पेसेस एज बैंक ओवरड्राफ्ट. हाउ मच बैंक ओवरड्राफ्ट अमाउंट इज, कहाँ गया बैंक, 80,000. 80,000 इज द अमाउंट डायरेक्ट आउटर कॉलम, क्योंकि एडजस्टमेंट कोई है ही नहीं. सो बैंक कोड इज डन रेड. बैंक कोड इज डन. कैपिटल में कुछ नहीं. ड्राइंग्स, ड्राइंग्स तो कैपिटल में से माइनस करना है. सो व्हाट आई विल डू इज आई विल राइट कैपिटल फर्स्ट फॉर राइटिंग ड्राइंग्स, सो दैट यू अंडरस्टैंड. कैपिटल है 65,000. कैपिटल 65,000 लेस ड्राइंग्स. कितना था ड्राइंग्स? ड्राइंग्स 8,000. कैपिटल भी हो गया है 8,000. ओके सो वन एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल इज ऑल्सो ओवर. परचेज बाद में लिखेंगे. ओपनिंग स्टॉक 32,250. लेट्स राइट दैट फटाफट. 32,250. थर्टी टू टू फिफ्टी ओपनिंग स्टॉक के बाद में ये भी हो गया. फिर प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट डिस्काउंट, ये तो एडजस्ट करने हैं. सो वी विल मूव ऑन टू सन्ड्री क्रेडिटर्स डायरेक्टली. सन्ड्री क्रेडिटर्स 47,500, नो एडजस्टमेंट. 47,500. सन्ड्री क्रेडिटर्स 47,500. ओके आफ्टर विच वी हैव बैड डेट. बैड डेट रिकवर्ड है. बैड डेट रिकवर्ड लिख सकते हैं हम लोग डायरेक्टली 4,450. एज इज अ पीएनएल आइटम मैं थोड़ा सा नीचे लगा. बाय बैड डेट रिकवर्ड अकाउंट 450 रुपीज़. 450 इसके बाद में क्या है? बैड डेट रिकवर इज डन. सैलरीज में कुछ नहीं. 22,550. आई विल राइट सैलरी. थोड़ा स्पेस छोड़ देंगे ट्रेडिंग अकाउंट के लिए, आफ्टर विच वी आर गोइंग टू राइट सैलरी. कितना अमाउंट? 22,550 सैलरी. 22,550. सैलरीज पेबल लाइबिलिटी 2,450, नो एडजस्टमेंट. 2,450 सैलरी पेबल. समझोगे. प्रीपेड रेंट में भी कुछ नहीं है. डायरेक्ट डायरेक्ट लिखते जाएंगे. प्रीपेड रेंट 300. सी यू नाउ. वन मोर सजेशन फ्रॉम मी टू यू. देखिए बच्चा लोग, यहाँ पे देर इज़ नो पर्टिकुलर फॉर्मेट टू राइट द एसेट्स फर्स्ट और आफ्टरवर्ड्स. लेकिन थोड़ा सा स्पेस छोड़ के फिक्स्ड एसेट के लिए थोड़ा सा स्पेस छोड़ देंगे. एंड वी विल राइट दिस प्रीपेड रेंट लिटिल बिट बिलो. तो जितना आपको जजमेंट आ रहा है कि एक दो तीन एसेट्स में डेप्रिसिएशन एंड ऑल है, तो वी विल लीव सम 6 to 7 लाइन्स फॉर इट एंड देन वी विल राइट प्रीपेड रेंट. Leave some extra space for these items. Prepaid rent 300. Don't think rent mein bhi kuch bhi hai. Toh rent 4,300. Rent bhi ho gaya 4,300.
कैरिज इनवर्ड, कैरिज आउटवर्ड दोनों भी लिख सकते हैं, कैरिज इनवर्ड 115, कैरिज इनवर्ड। यहाँ पे परचेजेस के लिए बहुत सारे एडजस्टमेंट है, सो वी विल जस्ट गो एंड चेक परचेज के लिए, परचेज और तीन स्टार मतलब चार लाइन, सो आई विल लीव फाइव लाइन्स एंड देन 1 2 3 4 5 आई विल राइट ओवर हियर टू कैरेज इनवर्ड 1125 था अमाउंट, 1125 डायरेक्टली लिख सकते हैं। उसके बाद में इसके बाद में क्या था, कैरेज इनवर्ड कैरेज आउटवर्ड 1350, कैरेज आउटवर्ड 1350 1350 ये भी हो गया। सेल्स में तो एडजस्टमेंट है, एडवर्टाइजमेंट में जस्ट प्रिंटिंग स्टेशन डायरेक्ट से 1250 1250 कैश इन एंड 1450 नो एडजस्टमेंट डायरेक्ट आउटर कॉलम कैश एट बैंक 3125 कैश एट बैंक 3125 आफ्टर विच वी हैव ऑफिस एक्सपेंस 10160 नो एडजस्टमेंट ऑफिस एक्सपेंस 10160 नो एडजस्टमेंट आफ्टर विच इंटरेस्ट पेड ऑन लोन 3000 लोन नहीं दिया है स्टिल देर इज दिस एडजस्टमेंट ऑफ इंटरेस्ट विच इज पेड ऑन लोन दैट इज ओके डायरेक्टली लिख सकते हैं अप टू इंटरेस्ट ऑन लोन 3000 रुपीज सो आई प्रिज्यूम ऑल दीज आइटम्स विच डू नॉट हैव एडजस्टमेंट्स हैव बीन फिनिश्ड विथ सो नाउ वट वी कैन डू इज स्टार्ट विथ अवर नॉर्मल आइटम्स विच हैव एडजस्टमेंट्स इन दैम ये सारे आइटम्स तो हो गए स्टार्टिंग विथ प्लांट मशीनरी प्लांट मशीनरी पे दो दो स्टार है सो नाउ वी विल ओनली मूव ऑन टू द नेक्स्ट आइटम आफ्टर वी फिनिश वन पर्टिकुलर एडजस्टमेंट अंटिल अनलेस इट इज़ नॉट पॉसिबल टू डू सो सो हम लोग प्लांट मशीनरी देखेंगे 19550 आई विल ऑल्सो गो टू बैलेंस शीट राइट प्लांट मशीनरी प्लांट एंड मशीनरी 19550 में एक एडजस्टमेंट है वेजेस वाला जो वेजेस के अमाउंट को इसमें ऐड करना है सो आई विल ऐड वेजेस फॉर इंस्टॉलेशन दिस इज 450 टोटल हो गया 20,000 तो जो भी डेप्री लगेगा वो 20,000 पे लगेगा लेस डेप्रिसिएशन सो दिस इज द सेकंड एडजस्टमेंट ऑन दिस डेप्रिसिएशन एट द रेट मशीनरी पे इट इज 15% सो 3000 रुपीस यस 3000 हो गया 17000 आफ्टर दिस आई विल गिव द अदर टू इफेक्ट्स एक तो वेजेस को देना पड़ेगा सो फर्स्ट वी विल रश टू अवर नॉर्मल दिस व्हाट डू यू से ट्रेडिंग अकाउंट एंड आई विल गो एंड आई विल राइट टू वेजेस यहाँ पे थोड़ा सा स्पेस कंस्ट्रेंट टू वेजेस वेजेस इज हाउ मच 12,165 11,715 हो गया 12,165 लेस इंस्टॉलेशन चार्जेस तो LESS लिखना है आपको $425 $450 डिडक्ट करना है फाइनल अमाउंट आएगा 11,715 ये होने के बाद मोर एल्स आई विल राइट डाउन सैलरीज बिलो ये हो गया वेजेस वाला पार्ट कंप्लीट अभी डेप्रिसिएशन वाला पार्ट सो आई शुड राइट एक्चुअली टू
सैलरीज 22,550 और यहाँ से निकाल देता हूँ। टू रेंट फोर थाउजेंड थ्री हंड्रेड, सो वी हैव स्पेस इनफ फॉर दो थिंग्स। रेंट लिखने के बाद में आई विल राइट टू डेप्रिसिएशन। डेप्रिसिएशन में दो एसेट है, इसके लिए डेप्री लिख के अंडरलाइन करके फॉर बेटर प्रेजेंटेशन वी आर गोइंग टू राइट प्लांट मशीनरी दैट इज 3,000 रुपीज़। एंड डेप्रिसिएशन और प्लांट मशीनरी से रिलेटेड सारे एडजस्टमेंट कंप्लीट हो गए, सो वन स्ट्राइक वन डन। फर्नीचर फिटिंग में एक ही स्टार है 10 to 50, सो आई विल गो टू फर्नीचर एंड फिटिंग। टेन टू फिफ्टी, ये 15% पर एनम था, ये डेप्रिसिएशन एट द रेट जस्ट 10% पर एनम, सो 1,025 इज द डेप्री। एंड 9,225 शुड बी द आंसर। और इसका सेकंड इफेक्ट भी दे देंगे, फटाफट जाएंगे हम लोग। टोटल डेप्रिसिएशन हो गया 4,025 का, इसका भी सेकंड इफेक्ट दे दिया, सो आई विल जस्ट कैंसल द स्टार, मतलब ये भी कंप्लीट हो गया। इसके बाद में कैपिटल अकाउंट 65,000, इसमें भी देखिए एक स्टार है, सो व्हाट इज दैट स्टार, स्टार वाज रिगार्डिंग गुड्स विदड्रॉन वाला 3,500 इंक्लूडिंग परचेस, सो फॉर दैट वी हैव टू राइट परचेजेस, परचेज 1,60,000 है, सो आई विल गो टू टू परचेजेस 1,60,000 लेस वी हैव टू रिड्यूस दैट ड्रॉइंग्स, सो यहाँ से लेस ड्रॉइंग्स, कितना माइनस करें, कितना विड्रॉ किया है पर्सनल यूज के लिए 3,500 लेस हो जाएगा। ये परचेस का एक एडजस्टमेंट कंप्लीट हो गया, इसका दूसरा इफेक्ट देना पड़ेगा ड्रॉइंग्स में, मतलब कैपिटल में जाके आई विल राइट वन मोर लेस अगेन ड्रॉइंग्स। ये गुड्स का है ओन कंजम्पशन के लिए 3,500 का ड्रॉइंग्स कर लिया है, आफ्टर विच द सेकेंड एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल इज ऑल्सो ओवर। ड्रॉइंग्स तो पहले ही कंप्लीट कर दिया था, उसके बाद में परचेजेस, परचेज 1,60,000, उसमें दो स्टार बचा है, दोनों स्टार परचेज रिटर्न और सेल्स रिटर्न से रिलेटेड है, सो आई विल गो टू परचेजेस एंड राइट लेस सेल्स रिटर्न, उसमें गलती से इंक्लूड कर दिया था तो निकालना है, और परचेज रिटर्न को तो लेस करना ही है, सो सेल्स रिटर्न कितना था 2,575 और 1,725, ये भी माइनस 1,725 भी माइनस करना है, सो 1,60,000 माइनस 3,500 माइनस 2,575 माइनस 1,725 152,200 152,200 should be the answer. Let's do it. आ रहा है। इसका दूसरा इफेक्ट सेल्स में आएगा, तो सेल्स में भी लिख देते हम लोग बाय सेल्स, बाय सेल्स, सेल्स का अमाउंट कितना था, सेल्स का अमाउंट 215,300, सो वी विल गो एंड राइट 215,300 लेस परचेज रिटर्न और लेस सेल्स रिटर्न। परचेज रिटर्न का अमाउंट था 1,725, टू फाइव सेवन फाइव, सो
215,300 minus 1725 minus 2575 gives us 211,000. 211,000 ये आ गया परचेज, ये आ गया सेल्स हमारे पास. तो इसके बाद में क्या करेंगे, नाउ वी आर सपोज टू लेट्स डू वन थिंग, परचेजेस का दोनों एडजस्टमेंट को स्टार मार्क कर देंगे, सेल्स के भी दोनों एडजस्टमेंट हो गए, वेजेस बचा है 12,165 वाला पार्ट. वेजेस आई गेस वी हैव ऑलरेडी फिनिश्ड, तो वेजेस का भी एक एडजस्टमेंट था वो भी कंप्लीट हो गया. प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट और डिस्काउंट वी विल राइट डाउन व्हेन वी आर गोइंग टू सॉल्व द डेटर्स, तो इसको ऐसे रखेंगे. नेक्स्ट ही आइटम डेटर्स आ गया, लेट्स स्टार्ट. 1,20,000 डेटर्स, वी विल गो टू अवर बैलेंस शीट एसेट साइड. डेटर्स 1,20,000, इनर कॉलम में 1,20,000. न्यू बैड डेट कुछ नहीं, डायरेक्ट प्रोविजन दिया शायद उन्होंने. सो प्रोविजन एट 5%, सो आई विल टेक आउट 5% लेस 5% आरडीडी. सो 1,20,000 का 5% 6,000 अमाउंट लेस करने के बाद में जो नेट अमाउंट आएगा उसमें से डिस्काउंट निकालेंगे. सबको डिस्काउंट नहीं देंगे, जो हमें डाउट जा रहा है पैसा नहीं देने वाला उसको क्यों देंगे डिस्काउंट. सो वी विल डिडक्ट दैट अमाउंट, दैट इज वी विल गेट 1,14,000 और फिर लेस कितना टका आरटीडी 2.5% डिस्काउंट है, 2.5% डिस्काउंट. सो 1,14,000 मल्टीप्लाइड बाय 2.5% 2,850. यस 2,850 शुड बी द अमाउंट. ट्रिपल 1,150 इज अवर डेटर, ये डेटर का अमाउंट आ गया. इन दोनों का सेकंड इफेक्ट दे देंगे, वी विल रश टू अवर पीएनएल अकाउंट, वी विल राइट टू बैड डेट. बैड डेट हमारे पास है, हाँ है, 1,100 रुपये. सो आई विल राइट बैड डेट, एड न्यू बैड डेट, न्यू बैड डेट नहीं है, जीरो. सो वी विल डायरेक्टली एड एड न्यू आरडीडी. यस न्यू आरडीडी अभी जस्ट कैलकुलेट किया हमने 5%. सो न्यू आरडीडी वॉज 6,000 एड. इसके बाद में क्या ऐड करना है न्यू आरडीडी के बाद में, न्यू बैड डेट तो है नहीं तो उसको ब्लैंक छोड़ सकते हैं हम लोग. अगर न्यू बैड डेट कुछ नहीं है सो लेस ओल्ड आरडीडी, ओल्ड आरडीडी, ओल्ड आरडीडी का अमाउंट प्रोविजन कितना दिया है 3,200. सो 3,200 माइनस होने वाला है ये सारे लॉसेस में से, 1,100 प्लस 6,000 माइनस 3,200 गिव्स अस 3,900 का अमाउंट. सो 3,900 लिख देंगे हम लोग, 3,900 और डिस्काउंट वाला फैक्टर भी कंप्लीट कर देंगे. टू डिस्काउंट, ये प्रोविजन है ऑन डेटर्स. सो डेटर्स पे नया जो डिस्काउंट हमने कैलकुलेट किया 2.5% के हिसाब से 2,850 आया. If the negative amount exceeds the positive amount, you can always have an option of writing it on the credit side. Direct credit में लिख देना, impact वही आने वाला है उसका. Less old provision. So old provision का amount कितना था अपना 1,375 less हो जाएगा 2,850 minus 1,375. This gives us 1,475 का balance. 1,475 का balance after which द नेक्स्ट आइटम, मतलब प्रोविजन हो गया, ये भी हो गया, डेटर्स के दोनों एडजस्टमेंट हो गया, क्रेडिटर्स भी हो गया है, बैड डेट भी हो गया है, उसका एडजस्टमेंट भी हो गया है. ओके सो एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंस बचा है, तो एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंस भी देख लेते हैं क्या है. 3,350 टू एडवर्टाइजमेंट्स, एडवर्टाइजमेंट कितना था 3,350
यहाँ पर मतलब और एक यस एडवर्टाइजमेंट, ये राइट 25, सो ये 25 ऐड हो जाएगा अपने एडवर्टाइजमेंट में। ऐड गुड्स डिस्ट्रीब्यूटेड एज फ्री सैंपल्स, तो 3350 + 825 4175 ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट साइड में वी विल राइट दिस बाय गुड्स डिस्ट्रीब्यूटेड एज फ्री सैंपल्स। आई एम इन हैबिट ऑफ राइटिंग एवरीथिंग इन फुल फॉर्म, दिस इज डन वेरी स्पीडिली फॉर यू पीपल। आई एम सॉल्विंग अ होल डैम क्वेश्चन, एक फाइनल अकाउंट का पूरा बड़ा क्वेश्चन हम लोग सॉल्व कर रहे हैं बच्चों लोग, इसके लिए टाइम तो लगेगा ही। गुड्स डिस्ट्रीब्यूटेड एज फ्री सैंपल इट विल बी व्हाट 825, 825। नाउ मूविंग ऑन टू द लास्ट पार्ट, हो गया हो गया हो गया हो गया, ओके। द होल बैलेंसेस ऑफ अकाउंट्स इज डन, नाउ वी विल चेक द एडजस्टमेंट। एडजस्टमेंट नंबर 1 डन डन, एडजस्टमेंट नंबर 2 डन, एडजस्टमेंट नंबर 3 डन, 4 आल्सो डन, 5th डन, 6th डन। डेप्रिसिएशन भी कर दिया अभी, इसी सिर्फ क्लोजिंग स्टॉक था वो तो पहले कैलकुलेट कर लिया हमने, 1,25,000 आया था। सो आई विल डायरेक्टली राइट बाय क्लोजिंग स्टॉक 1,25,000, बैलेंस शीट एसेट साइड में भी लिख देंगे क्लोजिंग स्टॉक 1,25,000। सो आफ्टर डूइंग दिस वी विल क्लोज डाउन दिस अकाउंट। गिव मी अ मोमेंट टू टोटल दीज थिंग्स एंड आई विल कम बैक टू यू विद इन अ सेकेंड और सो। सो हियर वी आर आफ्टर टोटलिंग दीज थिंग्स, आई हैव जस्ट टोटल द क्रेडिट साइड एंड वी हैव गॉट द जीपे। वी विल ट्रांसफर द जीपे टू द प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट साइड ऑन द क्रेडिट साइड जीपे एंड देन टोटलिंग वी आर गेटिंग दिस नेट प्रॉफिट 83,800। यू कैन जस्ट क्रॉस वेरीफाई, सॉल्व दिस क्वेश्चन। 83,800 विच इज टू बी ट्रांसफर टू द कैपिटल अकाउंट, इट इज ऑलवेज टू बी रिटर्न टू नेट प्रॉफिट ट्रांसफर टू कैपिटल अकाउंट, इट इज ऑलवेज कंपल्सरी। डू नॉट राइट नेट प्रॉफिट कैरीड डाउन एंड स्टफ्स। आफ्टर दिस ट्रांसफर दिस टू योर नेट टू योर कैपिटल अकाउंट, डिडक्ट बोथ द ड्रॉइंग्स, एड अप द नेट प्रॉफिट, यू विल गेट द एक्चुअल अमाउंट ऑफ कैपिटल। आफ्टर दैट ऑलवेज हैव एन हैबिट ऑफ टोटलिंग बोथ द साइड्स, डू नॉट रिलाई ऑन द थिंग्स दैट एक साइड का टोटल हो गया तो दूसरी साइड का वही लिख देंगे। इट हैपेंस कि कोई छोटा सा मिस्टेक एरर हो गया रहेगा आपसे, उसके वजह से आपके मार्क्स डिडक्ट होने के चांसेस है। हियर द बैलेंस शीट इज टैलिंग एट 267,250, बोथ द साइड्स द टोटल आर सेम। दिस इज द होल फुल फ्लेज क्वेश्चन ऑफ फाइनल अकाउंट्स विच आई वॉन्टेड टू सॉल्व विथ यू। वी विल बी टॉकिंग अबाउट सर्टन एडजस्टमेंट्स ऑन फाइनल अकाउंट्स वन बाय वन, सो नाउ वी विल बी स्टार्टिंग अबाउट दीज एडजस्टमेंट फ्रॉम फाइनल अकाउंट्स। सो देर आर मेनी कॉमन एडजस्टमेंट्स ऑफ फाइनल अकाउंट्स विच वी कैन टॉक ऑन, बट आई विल बी स्पेसिफिक जो बार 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 आपको पूछते हैं एडजस्टमेंट्स, वैसे एडजस्टमेंट पर बातचीत करेंगे हम लोग। सो दीज आर वेरी जेनरिक एडजस्टमेंट्स, वुड नॉट वेस्ट टाइम ऑन दैट, बट स्टिल यू शुड नो द बेसिक एडजस्टमेंट्स। सो आई वुड जस्ट wanted to elaborate speaking about bad debts for you, bad debts and debtors, these things are always being confused। अगर आप sundry debtors का बात करें, sundry debtors का amount का बात करें, तो इसमें से always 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 there we will reduce, if available in the question we will reduce new bad debt first which is in amount, ये हमेशा adjustment में रहेगा, ये less करने के बाद में net amount आएगा आपको, वो जो नेट अमाउंट है उस नेट अमाउंट, वो जो नेट अमाउंट है उस नेट अमाउंट में से हम लोग कैलकुलेट करेंगे आरडीडी, तो न्यू आरडीडी भी मिल जाएगा। दिस विल बी न्यू एंड दिस विल बी ऑलवेज गिवन इन परसेंटाइल, सो ये इसमें से ही कैलकुलेट होने वाला है, ये भी एडजस्टमेंट का ही पार्ट है बच्चों। आफ्टर दिस यू विल गेट द नेट अमाउंट ऑफ डेटर्स, इसमें से निकालेंगे लेस डिस्काउंट, डिस्काउंट का पार्ट भी एक एडजस्टमेंट का ही पार्ट है, एंड देन यू विल हैव योर नेट डेटर्स टू बी रिटर्न। और अगर इसी सेम कंटेक्स्ट पे इफ आई टॉक अबाउट बैड डेट्स, बैड डेट्स का अमाउंट आपको ट्रायल बैलेंस में पहले ही दिया रहेगा, इफ नॉट यहाँ पर जीरो डाल देना है, फिर ऐड न्यू बैड डेट विच इज ऑलवेज इन अमाउंट्स,
ये एडजस्टमेंट का आइटम है, सेकंड इफेक्ट। उसके बाद में हम लोग ऐड करेंगे ऐड न्यू आरडीडी, ये परसेंटाइल में रहेगा। दिस इज़ आल्सो एन आइटम ऑफ एडजस्टमेंट, सेकंड इफेक्ट। ऊपर वाले एडजस्टमेंट्स का सेकंड इफेक्ट है ये। एडजस्टमेंट उसके बाद में वी आर गोइंग टू रिड्यूस लेस ओल्ड आरडीडी फ्रॉम दिस। दिस इज ऑलवेज अ ट्रायल बैलेंस आइटम। ट्रायल बैलेंस आइटम और इफ द अमाउंट ऑफ ओल्ड आरडीडी इज मोर देन द टोटल ऑफ दीज थ्री थिंग्स पुट टुगेदर, प्लीज राइट डाउन द अमाउंट ऑफ ओल्ड आरडीडी इन द इन द पी एन एल अकाउंट क्रेडिट साइड। क्रेडिट साइड में आपको मेंशन कर देना अमाउंट। दिस वॉज वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट एडजस्टमेंट्स ऑफ फाइनल अकाउंट्स। एंड नाउ वी विल जस्ट डिस्कस वन मोर आइटम। यहाँ पे दिस एडजस्टमेंट इज वेरी मच पॉपुलर, वॉन्टेड टू डिस्कस अबाउट दिस एडजस्टमेंट, नॉट दिस वन, want to talk about this adjustment after calculating such commission। मतलब यहाँ पे there is a simple formula to be used, जबी भी whenever there is this verbatim being used, whenever this word is being used after charging such commission। इसका मतलब है कि आप जो भी profit calculate करेंगे ये adjustment करने से पहले वो रहेगा before charging commission। मतलब आपका जो भी amount आपको मिला ये adjustment करने से पहले जो आप नेट प्रॉफिट ढूंढेंगे, बिकॉज यू डू नॉट नो द अमाउंट आफ्टर चार्जिंग कमीशन। सो ये एडजस्टमेंट छोड़ के आपको पूरा का पूरा सम कंप्लीट कर लेना है एंड यू हैव टू फाइंड आउट द नेट प्रॉफिट बिफोर कमीशन। आई जस्ट शो यू नेट नेट प्रॉफिट बिफोर कमीशन जो आएगा, दिस विल इंक्लूड नेट प्रॉफिट आफ्टर कमीशन प्लस कमीशन। तो इन्होंने अपने को क्या दिया है कि मैनेजर इज एंटाइटल टू कमीशन ऑफ 10% ऑफ नेट प्रॉफिट कैलकुलेटेड आफ्टर चार्जिंग सच कमीशन। मतलब 10% ऑफ दिस, सो दिस इज 100%। इफ यू टेक नेट प्रॉफिट आफ्टर कमीशन के ऊपर कैलकुलेशन, सो दिस विल बी 100% और कमीशन दे दिया इन्होंने 10%, सो ओवरऑल जो अमाउंट है दैट इज 110%। सो हाउ विल यू कैलकुलेट कमीशन? कमीशन विल बी इक्वल टू द कमीशन परसेंटेज multiplied by the net profit divided by 110। सर 110 क्यों कर दिया? क्योंकि 100% इज फॉर द प्रॉफिट और 10% इज फॉर द कमीशन विच इज नॉट येट रिमूव्ड फ्रॉम द नेट प्रॉफिट। क्योंकि ये वाला जो नेट प्रॉफिट है दिस इज बिफोर कमीशन। इसमें से 110 से आप जब डिवाइड करेंगे तभी आपको पता चलेगा कि दिस अमाउंट वॉज इंक्लूसिव ऑफ बोथ ऑफ दीज अमाउंट्स। सो इफ यू आर सपोज टू राइट डाउन दिस पर्टिकुलर फॉर्मूला, अगर आपको ऐसा क्वेश्चन पूछा ए कैलकुलेट मैनेजर कमीशन फ्रॉम नेट प्रॉफिट आफ्टर कमीशन, सो योर फॉर्मूला विल बी मैनेजर कमीशन कैलकुलेट करें फ्रॉम आफ्टर नेट प्रॉफिट फ्रॉम आफ्टर चार्जिंग द कमीशन। इट विल बी समथिंग लाइक दिस, कमीशन इज इक्वल टू कमीशन का जो भी आपका परसेंटेज है वो कमीशन का परसेंटेज मल्टीप्लाइड बाय नेट प्रॉफिट बिफोर कमीशन डिवाइडेड बाय 100 प्लस कमीशन का परसेंटेज जितना भी दिया है वो 5%, 10% जो भी अमाउंट दिया है यूज दैट। और अगर बी कंडीशन है तो मतलब यू आर ब्लेस्ड बाय गॉड। मतलब कैलकुलेट मैनेजर्स कमीशन फ्रॉम नेट प्रॉफिट बिफोर चार्जिंग कमीशन। कमीशन के पहले तो कुछ नहीं करना, इट इज एक्सट्रीमली सिंपल। तो फिर कमीशन इज इक्वल टू कमीशन परसेंटेज मल्टीप्लाइड बाय नेट प्रॉफिट डिवाइडेड बाय 100, सिंपल एज दैट। This is the most difficult adjustment which the students feel okay, it is difficult, and from this part this is the actual adjustment in which is asked in many questions in final accounts। So just in case if you
डू नॉट अंडरस्टैंड दिस, एक बार वापस से आप रिप्ले कर लेना, आपको 110% समझ में आएगा. वी हैव ट्राइड टू कवर एज मेनी थिंग्स एज पॉसिबल इन दिस. एडजस्टमेंट्स का अगर बात करें तो एडजस्टमेंट्स जो नॉर्मल 11th स्टैंडर्ड के थे उन पे ही आपको ध्यान देना है. एडजस्टमेंट्स को बार बार प्रैक्टिस कीजिए. इफ़ देर आर एनी एडजस्टमेंट विच यू वॉन्ट मी टू एक्सप्लेन इन पर्सन, डू लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन, आई विल हेल्प यू डेफिनेटली. विद दिस वी आर ट्राइंग टू एंड अवर फाइनल अकाउंट्स टॉपिक. फाइनल अकाउंट्स टॉपिक इज वेरी मच यूज टू इट बाय द स्टूडेंट्स. मतलब बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करते बच्चे और उन्होंने पहले 11th स्टैंडर्ड से ही सॉल्व किया है फाइनल अकाउंट. सो नॉट मच टू से ऑन दिस. एंड येस, आई वुड से के प्रैक्टिस करते रहिए आप लोग. डेफिनेटली कीप ऑन प्रैक्टिसिंग. एंड इन केस इफ यू हैव एनी डाउट्स ऑन एनी क्वेश्चंस, सो डू लेट अस नो. प्लीज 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 हैव एन हैबिट ऑफ प्रिपेयरिंग प्रॉपर फॉर्मेट फॉर फाइनल अकाउंट्स. एंड ऑल्सो हैव एन हैबिट ऑफ कैलकुलेटिंग थिंग्स प्रैक्टिकली ऑन अ कैलकुलेटर. वर्बली मत कीजिए, वर्बली में मिस्टेक्स होने का बहुत ज़्यादा चांसेस है. एग्जाम में एंजाइटी लेवल हाई होने की वजह से कैलकुलेशन रॉन्ग हो सकते हैं फाइनल अकाउंट्स में, एज देर आर मल्टीपल एडिशन डिडक्शन इन दिस. फॉर्मेट का ध्यान दीजिए आप लोग. ओके, सो आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो. टिल देन बाय.